Welcome to Bharat Times webinar. This is our fourth webinar this year of 2022, and this is about nurturing the womb. It's still holistic healing, but it's focused on nurturing the womb. And so we have the speakers here with us, Dr. Ram Sharma, Manjeet Singhji, and myself. And so just a little touch on it, that nurturing the womb, what it is about is it all starts with that. It's, you know, how we are, the healing, healing as a person, because last time we talked about how it is, does go back to how we think and what happens with us and what we go through, that kind of helps our way of being as well, and our ability and our knowledge to heal as well. And it is not just today's knowledge. If we go, I would say centuries back, there is a mention of Abhimanyu in Mahabharata, how he learned the art of fighting while he was still in the womb. He was conceived and he was still not out of the womb, and he learned all that. And another example is myself with my son. I went through a lot of meditations before that. And in meditation, they call it building the womb, getting it ready. And that is how they get it ready, through all the meditations and relaxations, and you're channeling the energy. And yes, it does, you know, pass through to your son. And he came out like very alert, very observant, and very much into meditation. And he learns things fast as well. So that's one thing. And another little small experience I want to share with you. I was being related to the journalism. I was actually, I was pregnant with my son about 5 months. It wasn't chewing that much because I had a big overcoat with me. And I had this appointment at the police station. They were going to take us around. It was just that time they had some kind of operation going on, that they would take us around just to show how they operate. So I had one evening, I was to go in a car with them, and I went, and as soon as I they started, the first stop was Tim Hortons. Okay, so we got our coffees together and everything, and something to snack on, and they were talking, okay, so this is where we get together, we, you know, get our fuel, and then we're on the road, and we usually share our information about the families, if everything is okay, about the kids. And so I told them, okay, well, I don't have kids' information to share right now, but I will in a few months. And so why is that? So I told them, okay, I am pregnant. I'm about 5 months. So they're like surprised. Wow, what is that? It's so they didn't tell me actually. So they kind of were very calm with me, very nice with me, and they took me back to the police station. And in there, so girl was really curious. She goes, you don't look like it. You know, it's not showing, maybe because you have coat on. So I took the coat off and, oh, wow, you really are. And then they explained this to me. And this is in Quebec. And they said, sorry, we cannot take you because we take this very seriously. Because out on the street, you will meet many, you might, you know, come across some bad people. And because this has influence on the womb, on your kid, you know, so sorry, you come back after, you know, the delivery, yeah, we'll be happy to do this for you. So that really stuck with me. I mean, it's not just a thing of the passé, but even in these days, it is being taken seriously. And people do take much care when one is pregnant, and they should, because the character of the person who's coming into the world, it does not start when they're born or a few years later. It starts even before conception. You must be preparing your womb, and then at conception, that
when the person is conceived, it's really, they start like learning right then and there as well. So it has a lot of influence on the person. So I would say that this is why it is a part of holistic healing. What does it have to do with healing? Because it prepares the person's mind. It prepares person's character, person's thinking, everything about them to be ready to face the world with a positive note and in a meditative state in such a manner that they are alert, observant, and they are able to take care and they are able to soak in the information in a good way. So it is very important to be very good during that time and take care. And there are many other things to be followed too. Take good food, take care of your nurturing, not just the nurturing food in that matter, but the environment. And that's why they say do not take any medicine during that time. Just stick with natural remedies. Mothers go through a lot of pain during that time, but all of that is so that we can have a natural healing human being, you know, coming out of that womb. It's a lot of work, but that is why it is very important that it, and it has, we have to nurture our womb as well. So it starts at that time. So I think I've said enough about nurturing the womb. Now I'd like to pass it on to you, Dr. Sharma, please. Am I audible, ma'am? Yes, you are. Yes. So it's a very nice topic, nurturing the womb. We all well aware that first the foetus is developed, and it is developed through chromosomes and DNA, yes, male and female, XX and YY. Yes. And then the real process starts, and that is called Mahaprana, or giving the prana in the foetus. Mahaprana structure to formation the human body within the womb. And it has, foetus has three types of layers they first start making. And these are, these three layers are known as ectoderm in medical terminology, endoderm and mesoderm. These three layers start making in the foetus. If these three study much more and correlate with Ayurveda, these three layers develops outer, inner, and middle layers, and later on these are developed. Dr. Sharma, you're talking about the fetus, right? The prana, or the prana in the foetus. This process in the fetus starts, and outer atmosphere is very important. How it is developed. And this is the shaping energy. And this shaping energy is three layered structure, which develops into three layers. And the first three layers are developed. And these are ectoderm, endoderm, and mesoderm. Mm-hmm. These three layers are developed. And later on, if we pair these three layers, and then the nadis are constructed. Yeah. And these nadis are made of five elements. We are well aware what are those five elements, and these are active governing forces to regulate the Mahaprana in the foetus. These regulate and they channelize, they centralize the prana in the foetus, and these forces force the foetus to bond with in a good atmosphere. If it is a good atmosphere, the child is born with all very well, with good weight and all. There is no deformity in it. But if we are not caring for the atmosphere, as you are narrating your own incident, if there are such incidents, then infant baby is born with some deformities. Yes. So these are the nurturing, how we nurture the womb, or how we take care of the foetus or the living. So what is foetus? Foetus is also a living being. It is being nurtured by the outer atmosphere. And dosas and these nadis are combination of five elements.
and these active governing forces regulate the human form and determine the constitution of the individual. And later on, these nadis, then there's the central nadi that is called Sushumna nadi, then Ida, Pingala nadi. We can also do one more webinar on these things if we correlate with the atmosphere or correlate these things with Ayurveda, how our body is constituted with these three, we call it Vata, Pitta and Kapha. It is being proved that first these three layers start making in a foetus, and later on these three layers make the Vata, Pitta and Kapha in the body of the infant. And that there are three nadis are being constructed, Ida, Sushumna nadi, then Ida nadi and Pingala nadi. These three nadis are start on working on the foetus. And these things make combination of five elements. And later on, what happens? These start working on a solar principle of giving vitality, growth, metabolism to the infant. अभी आपने देखा होगा, आपने कहानी अभिमन्यु की सुनाई है कि किस तरह से उसने अपनी माता के गर्भ में ही जो है चक्रव्यूह वेदन का जो है उसने शिक्षा ग्रहण कर ली थी, किस तरह से अर्जुन जो है सुभद्रा को बताते थे कि किस तरह से वो जो है चक्रव्यूह का वेदन होना चाहिए, और वो सब चीजें उसने जो है एक कोइटस या एक इन्फेंट जो ग्रो हो रहा है गर्भ में उसने वो सब ग्रहण किया और सीखा। इसी तरह से अगर हम देखें हमारे प्राचीन ग्रंथों में वर्णन मिलता है, सीता जी को वनवास दे दिया गया और लव कुश की जो पैदाइश हुई उसके उनके ऊपर जो वातावरण का प्रभाव पड़ा, किस तरह से वो आश्रम में पले बढ़े, किस तरह से उन्हें जो है तीरंदाजी और वो सब शिक्षाएं मिली, और किस तरह से उन्होंने फिर जो है श्री राम जी की सेना को परास्त किया, ये सब वातावरण का ही प्रभाव था, उनकी अपब्रिंगिंग का प्रभाव था। ये मैं पहले भी कह चुका हूँ कि जो गुरुकुल हैं वो किस तरह से वातावरण का निर्माण करते थे, किस तरह से पहले से ही हर चीज का निर्धारण किया जाता, और जो है चाइल्ड केयर जो स्टार्ट होती थी वो वूम्ब से ही स्टार्ट हो जाती थी। वो ये नहीं है कि एक इन्फेंट ने जन्म ले लिया उसके बाद आपकी केयरिंग स्टार्ट होती है, जैसे ही एक फोएटस का निर्माण होता है तभी एक इन्फेंट की केयरिंग स्टार्ट हो जाती है। इसी तरह से आप अगर हम प्राचीन ग्रंथ का हम अवलोकन करें तो उसी में जो है शकुंतला का जो शिशु है वो भरत, कहानियों में वो जो है बड़े बड़े शेरों से खेलता हुआ नजर आता है, शेरों के दांत गिनता हुआ नजर आता है। तो वो जो करेज है, उसके अंदर जो निर्भीकता है, वो जो है उसे वूम्ब नर्चरिंग से ही मिली है। ये ऐसा नहीं है कि वो बाहर आया और इतना बड़ा वो सूरवीर बन गया, ऐसा कोई भी किसी भी वातावरण में हम नहीं कह सकते हैं कि ये सब चीजें डेवलप हो सकती हैं। ये हमारे वातावरण, हमारे जो हमारी इनर स्ट्रेंथ है, हमारी जो मदर की सोच है, जो बाहर वातावरण की सोच है, उसका प्रभाव वूम्ब पे पड़ता है, फोएटस पे पड़ता है, इन्फेंट पे पड़ता है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगर मदर जो है अपना समय सात्विक रूप से बिता रही है तो उसकी सात्विकता का असर उसके पोइटस उसके जो है इम्पैक्ट पे पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप मौज मस्ती करते रहें, आपके जो विचार हैं वो उस पोइटस पे उसका निर्माण नहीं होगा, उसी से उसका निर्माण प्रक्रिया या चरित्र निर्माण प्रक्रिया आरंभ हो जाती है। आपके जो विचार हैं वही जो है पोइटस के वही इम्पैक्ट के विचार डेवलप होने शुरू हो जाते हैं, एंड ये क्रिएशन जो है स्टार्ट हो जाती है, ये पोइटस से ही स्टार्ट होती है। Creation within a womb begins at the subtle level and slowly evolves down to the physical form. Subtle level से start होकर ये physical form तक की ये जो ये यात्रा है, ये foetus से infant तक की जो ये यात्रा है, ये एक बहुत ही critical, बहुत ही deep, बहुत ही आपके कह सकते हैं कि deep affecting जो उसका effect होता है वो उसके पूरे जन्म पे प्रभाव पड़ता है। Even यहाँ तक होता है कि अगर आप नहीं ध्यान रख कर रहे हैं तो जो शिशु के इन्फेंट के अंदर डिफॉर्मिटीज है कि वो उसकी जो है आई साइट भी जा सकती है, उसकी आई साइट कमजोर हो सकती है, उसके लिम्स कमजोर हो सकते हैं, आपके खान पीन का, आपके वूम्ब नर्चरिंग अगर आप केयर नहीं कर रहे हैं तो उस चीज का उस पर बहुत प्रभाव पड़ता है। एंड प्राणा क्रिएट्स होलिस्टिक जेनेटिक स्ट्रक्चर एंड इन टर्न मेंटेन्ड बाय द
these solar energy and what is this solar energy, those things develop the vitality, growth and metabolism in the foetus, and that is called filling up the mahaprana in the infant, and it grows, foetus grows as infant by filling all these qualities and filling the mahaprana. And after creation of these three layers human body, foetus is developed into an infant. And later on, if we discuss the other things, then the formation of physical body comes in. And what is physical body? We get our physical body through chromosomes and the DNA of the mother and father, XX or YY chromosomes. And then we have the vital body that is called prana, and that is nurturing of the womb. ये उसी से develop होती है. Then come the mental body, वो भी आपका जो है womb foetus से start हो जाती है. आपके मन मनोस्थिति जो आप देख रहे हैं, अगर आप प्रसन्न है तो बच्चा भी प्रसन्न रहता है. वो अच्छे वातावरण में अगर आप बैठी हैं तो आप देख रही हैं कि बच्चा भी जो है शांत होकर उस वातावरण का आनंद ले रहा है. और आप अगर एक टेंशन में है, टेंस आप हैं खुद, और एक टेंस वातावरण में आपको रहना पड़ रहा है, तो उसका इफेक्ट जो है, जो महाप्राण है फोएटस का, उस पर प्रभाव पड़ेगा. वो भी कहीं ना कहीं टेंस और जो है दुखी होता है. आपके जो दुख की जो अवस्था है वो आपके बच्चे के जो मानसिक अवस्था को प्रभावित करती है. Then the body of intelligence that is called buddhi, that is also developed or nurtured in your womb. आप अगर अच्छी तरह से अपनी बुद्धि, दिमाग और बल का प्रयोग कर रहे हैं, उसका आप चाह रहे हैं कि आप मेडिटेशन कर रहे हैं, मेडिटेशन का प्रभाव देखिए. अभी आपने भी स्वयं इस चीज का वर्णन किया कि मेडिटेशन अगर आप कर रहे हैं तो उसका भी आपके फोएटस या इन्फेंट पे असर होगा. ये नहीं है कि आप जो है आप मौज मस्ती कर रहे हैं, किसी भी वातावरण में पार्टी कर रहे हैं. ये बहुत ही एक बहुत बड़ी एक मैं कहूँगा एक जिम्मेदारी होती है मदर की. और एक मैं कहता हूँ कि एक जो रियल लर्निंग स्टार्ट होती है वो वूम से ही होती है. और ये नहीं है कि हम वो जन्म लेने के बाद उसकी शिक्षा आरंभ होती है. उसकी शिक्षा आपके वूम से ही, जब वो फोएटस फॉर्म में आता है तभी से आरंभ हो जाती है. और एक मदर की जिम्मेदारी होती है कि वो अपने इन्फेंट को कितना स्वस्थ, कितना सुदृढ़, कितना उसकी बुद्धि को प्रभावित करने वाला, कितना ही वो कैसा उसका विकास होगा, यह सब चीजें मदर के उस समय वो जो 6 से 9 महीने व्यतीत करती है उस पर वो डिपेंड होती है वो चीजें. और देन कम्स द बॉडी ऑफ कॉन्सियसनेस दैट इज कॉल्ड चित. जैसे मदर की चित होगी वैसे ही फोएटस या इन्फेंट की चित या स्टेट ऑफ माइंड बन जाएगी. ऐसा नहीं है कि आप एक अच्छे वातावरण में रह रहे हैं तो उसका असर बच्चे पे ना हो. कॉन्सियसनेस इज आवर इनर वर्ल्ड व्हेन द योगी लुक्स विद इन. इसी तरह से अगर मदर अपने अंदर इनर, मदर स्टार्ट डूइंग द इनर जर्नी एट द टाइम ऑफ प्रेगनेंसी स्टेज, सर्टेनली दोज गुड क्वालिटीज विल कम इन द इन्फेंट एंड इट विल ग्रो अकॉर्डिंग टू योर विल, अकॉर्डिंग वॉट यू आर डिजायरिंग, द शेप विल स्टार्ट टेकिंग इन टू दैट फॉर्म. ही और सी सीज हिज कॉन्शियसनेस pulsating with cosmic forces. Even cosmic forces also helps you in what type of environment you are living. If you are living in a healthy environment full of nature, with happiness, peace, chirping of birds or singing of birds, flowing of the river, those things will certainly help the child and grow, and the beauty of the nature will come in the infant. The same thing has been described by William Wordsworth in his poem, 3 years he grew in sun and shower. वो लूसी पोएम जो लिखी है विलियम वर्ड्सवर्थ ने, वो इसी चीज का उसने वर्णन किया है कि किस तरह से लूसी ग्रे प्राकृतिक वातावरण में पले बढ़ेगी या किस तरह से प्रकृति उसे शिक्षा देगी, किस तरह से वातावरण का प्रभाव पड़ेगा. तो ये वातावरण का हमारे ऊपर बहुत ज्यादा प्रभाव हो रहा है. हम आज देख रहे हैं कि किस तरह से जो है अपार्टमेंट कल्चर में कितनी भाग दौड़ है. तो क्या बच्चा टेंस या फोएटस या इन्फेंट वो सब चीज महसूस नहीं करेगा? किस तरह से हम एक टेंस वातावरण में जी रहे हैं, एक अपार्टमेंट में एयर कंडीशन रूम में, ना हम मेडिटेट कर पा रहे हैं, ना हम सोच पा रहे हैं, ना हम प्रकृति का आनंद ले पा रहे हैं. तो हम कैसे आशा करते हैं कि वो सब क्वालिटी एक बच्चे में आ जाएंगी और एक बच्चा उन सब गुणों से परिपूर्ण होगा? ये चीज हम पहले ही हम वूम नर्चरिंग में ही केयर नहीं कर रहे हैं तो हम आगे आशा, इतनी बड़ी आशा कैसे कर रहे हैं कि हम उसे जो है जन्म लेने के बाद वो सब चीजें हम उसे उसके अंदर महाप्राण फील कर देंगे? ये एक बहुत बड़ा
बहुत ही इम्पोर्टेंट और एक सोचनीय विषय वाला एक क्वेश्चन जरूर है हमारे सामने. एंड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट इज कॉल्ड फील्ड ऑफ थॉट, दैट इज चित, जो मदर की चित की अवस्था है, जो उसके स्टेट ऑफ माइंड है, जो स्टेट ऑफ हैप्पीनेस है, वो बच्चे पे उसका प्रभाव होता है. मदर अगर खुश है, प्रसन्न है, प्रसन्नचित है और नए नए विचार लेके आ रही है, कुछ अच्छा साहित्य वो पढ़ रही है, तो उन सब चीजों का बच्चों पे बिल्कुल प्रभाव पड़ता है. और नर्चरिंग वूम वही होगा जो आप सोच रही हैं. चित इज द इंटरनल कोर ऑफ द माइंड, आवर सेंटर ऑफ प्योर फीलिंग एंड डायरेक्ट नोइंग. हमारा जो कोर, हमारी जो कॉन्शियसनेस है, हमारी जो भावनाएं हैं, अगर हम अच्छी भावनाएं अपने अंदर रख रहे हैं, अगर हम किसी को देख के कूद रहे हैं, जल रहे हैं, भून रहे हैं, ईर्ष्या कर रहे हैं, तो इन गुणों का भी कहीं ना कहीं, इन सब चीजों का कोई ट्रस आपके जो है बच्चे या इन्फेंट पे फर्क पड़ेगा. ऐसा नहीं है कि वो उन चीजों पर नहीं पड़ेगा. आप जो सोचेंगे वो सोचिए, वो द सेम स्टेट दैट पोएटस इज डेवलपिंग विद योर स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस, वही आपके कॉन्शियसनेस के साथ डेवलप हो रहा है. वो अलग नहीं है, आपके अंदर मौजूद है, लेकिन जो आपका चित्त की अवस्था है वही आपके पोएटस या इन्फेंट के चित्त की अवस्था है, वो उससे अलग नहीं हो सकता कभी. एंड देन यू हैव टू केयर फॉर द कॉस्मिक कॉन्शियसनेस, कि आपके ऑल राउंड होलिस्टिक एटमोस्फियर का क्या प्रभाव आप दे सकते हैं, उसे कैसे वातावरण में आप रह रहे हैं, आप भाग दौड़ कर रही हैं, ड्राइव कर रही हैं, टेंस वातावरण में है या प्राकृतिक सीरीन एटमोस्फियर में है, ये सब चीजों का आपको केयर करना पड़ेगा. वोम नर्चरिंग भी एक आर्ट है कि किस तरह से आप वोम नर्चरिंग या वो केयर आप कैसे करेंगी. आजकल हम, मैं मानता हूँ कि डिफिकल्टी है कि एक जॉब कर रही है महिला, वो कैसे समय दे पाएगी, लेकिन लीव मुझे लग रहा है छुट्टियों का भी प्रावधान है, वो 5-6 महीने की छुट्टियां भी ले सकती है और इन चीजों को वो प्लान कर सकती है, किस तरह से वो वोम नर्सरिंग को और अच्छा दे सके, एक इन्फेंट को कैसे वो ग्रो कर सकती है, किस तरह उसके अंदर महाप्राण जो सकती है उसका वो विकास एक फोएटस में कैसे कर सकती है. देन व्हाट इज कॉस्मिक कॉन्शियसनेस, एंड दैट इज यूनिवर्स एनिमेट एंड इनएनिमेट. इनएनिमेट और एनिमेट जो चीजों को, दोनों को मिला के हम करें तो उन चीजों का कॉस्मिक कॉन्शियसनेस डेवलप होती है, उसका भी प्रभाव पड़ता है आपके बच्चे पे, कि आप किस तरह के वेदर में आप रह रही हैं, अच्छे शांत या बैलेंस्ड वेदर में है, या प्राकृतिक वातावरण में है, या आप एक, जैसे अभी आप देख रहे हैं युद्ध का वातावरण है उसमें आप जी रही हैं, उसमें अगर आप एक बच्चे को जन्म देंगे तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा. आप निराशा या डिप्रेशन की अवस्था में है तो उसका बच्चे पे क्या प्रभाव पड़ेगा, ये सब चीजें को रिलेट है या अलग नहीं की जा सकती. एंड देन कम द सुपर कॉन्शियसनेस, higher level of the mind in which we can contact God and super consciousness within ourselves. That super consciousness has to grow into a superhuman being. वो सब चीजें ध्यान रखनी पड़ेंगी हमें. Our individual consciousness links us to the collective consciousness through which we can assess the memories and tendencies of all human beings. इसी से आपके जो है फोएटस इन्फेंट की मेमोरी डेवलप होगी, अगर हम उस कॉन्शियसनेस को, अगर हम कोशिश करें उसे सुपर कॉन्शियसनेस में बदलने की. आगे अगर हम देखें तो हमारी डाइट का भी प्रभाव पड़ता है, जो हम खा रहे हैं वही इन्फेंट पे भी वही प्रभाव पड़ेगा, हर्ब्स का प्रभाव पड़ेगा, हम क्या वेजिटेबल फ्रूट्स हम ले रहे हैं, कैसी सात्विक डाइट हम ले रहे हैं, इसका भी आपके इन्फेंट और बच्चे पे प्रभाव पड़ेगा. आप ये देखिए कि आपके 6 महीने में आप एक एक क्रिएशन आप कर रहे हैं, आप एक ब्रह्मा की तरह हैं, आप एक क्रिएट कर रहे हैं आप एक चीज, और जितनी अच्छी आप उसे क्रिएट कर सकते हैं विद योर इमेजिनेशन, विद योर स्टेट ऑफ माइंड, विद योर कॉन्शियसनेस, विद योर सुपर कॉन्शियसनेस, दैट विल बी सर्टेनली अ मार्वेलस जॉब व्हिच ए मदर कैन डू, और दैट कैन बी कॉल्ड ए वूम नर्चरिंग. और इसी में आप देख सकते हैं, हम देखिए इसी में मैं चाहूंगा कि आगे एक वेबिनार करें, अरोमा थेरेपी आती है कि फ्रेग्रेंस किस तरह से हमारी जो है पर्सनैलिटी को, हमारे जो अंदर जो जितने भी 5 एलिमेंट्स हैं, हमारे जितने भी संवेदी अंग हैं, उन्हें किस तरह से प्रभावित कर सकती है. और ये एरोमा थेरेपी वही है कि हम प्राकृतिक फूलों के वातावरण में, हम प्रकृति की गोद में जाके उस एरोमा थेरेपी का आनंद लें, और उस एरोमा थेरेपी से ही बच्चे के आपके संवेदी अंग डेवलप हों, और उसके अंदर सोचने की शक्ति, मुस्कुराने की शक्ति और मानवीय भावनाओं को पहचानने की शक्ति डेवलप होगी. दूसरा, अगर हम एक रोबोटिक लाइफ जी रहे हैं, एक सेंस लैप वॉकिंग कोर्स की तरह हम जी रहे हैं, तो उसका भी फोएटस और इन्फेंट पे प्रभाव होगा, और वो चीजें हमें कहीं ना कहीं दिखाई भी देती हैं कि एक जो शिशु पैदा हुआ
उसके अंदर कुछ डिफॉर्मिटीज आ जाती हैं। वो डिफॉर्मिटीज मुझे लगता है कुछ तो हेरिडिटी से भी आती हैं, लेकिन बहुत ज्यादा 90% जो ये 8-9 महीने की जो क्रिएशन प्रोसेस चलती है और उस मदर की केयरलेसनेस के कारण भी पैदा होती है। तो यही है, मदर इज अ क्रिएटर एंड देन शुड हैव टू टेक केयर ऑफ द फोटस एंड द फोटस विल फिल विद द महाप्राण और कॉन्शियसनेस एंड विच लेटर ऑन डेवलप इनटू ए फुल इन्फेंट एंड दिस इज ऑल अ वोम नर्चरिंग विच इज कॉल्ड अ वोम नर्चरिंग and I think a mother has to plan, not only mother but father has to plan ki kis tarah se agar ek job kar rahi hai mahila to kis tarah se use ek aisa healthy vatavaran diya jaye ki uske andar wo negative energy ya negative consciousness develop na ho aur ek jo hai consciousness se super consciousness ki hum taraf chale aur wo sab cheeze jo gun hum cha rahe hain ki aane chahiye develop ho sake to ye sab cheeze hain ek kavita mein zarur पढ़ना चाहूंगा इस अवसर पर। कविता का शीर्षक है विषमताएं। इतनी सारी विषमताओं के बीच हम मानव शांति को खोजते हैं। ये हमने सेल्फ क्रिएटेड वेव हमने तैयार कर दी है, उसके बाद हम शांति की बात कर रहे हैं। एक तरफ युद्ध चल रहा है, एक तरफ फतवे जारी हो रहे हैं, एक तरफ संघर्ष चल रहा है और बीच बीच में हम जो है भाषण दे रहे हैं शांति। इतनी सारी विषमताओं के बीच हम मानव शांति को खोजते हैं, शोरगुल से भरे समय में रिक्तता को खोजते हैं। अब हम देख रहे हैं कि गर्मियां हो गई हैं, लोग पहाड़ों की तरफ भाग रहे हैं और जितने भी पिलग्रिम्स प्लेस हैं केदारनाथ बद्रीनाथ वहां इतनी भीड़ लगी हुई है कि वो जो पहले अंदर श्रद्धा भाव से लोग जाते थे और जाके वो शांति का अनुभव करते थे, आज वो भीड़ भाड़ और शोरगुल वहां पे पार है। तो हमारे जाने का फिर फायदा ही क्या हुआ, भीड़ भाड़ और शोरगुल तो जाम रह रहे हैं, वही मौजूद है। तो यही है, इस शोरगुल से भरे समय में रिक्तता को खोजते हैं। कोई ऐसी जगह हो जहाँ शोरगुल ना हो, जहाँ विषमताएं ना हो, जहाँ शांति हो, उसे हम खोजने का प्रयास करते हैं। जीवन जिंदा दिली का नाम है, अनंत संभावनाओं के बीच इतना हिंसक व्यवहार क्यों, मोहक छवियां खोजते हैं। मोहक रोज नई मोहक छवियां, अपने आप को सेल्फी ले रहे हैं, कभी जो है पेड़ के नीचे खड़े होकर खींच रहे हैं, हालांकि वो पेड़ जो है 2-3 सेकंड में दूर भी हो जाता है, वो वातावरण में हम ज्यादा लंबा नहीं रह सकते। रास्ते में कोई पेड़ दिखाई दिया तो उसके नीचे खड़े होके सेल्फी ले लेंगे और उससे खुश होंगे, हम ये प्रयास नहीं करते कि उस तरह का एक पेड़ का निर्माण या पौधारोपण हम घर के आसपास कर लें जिससे हमें फोटो खींचने की जरूरत ना पड़े। आओ खोजे मानव को, चलो चले नदी के किनारे किनारे, आज मानव नहीं है बचा, जो बचा है वह है बेजान पुतला। अब यही बात हो रही है कि नर्चरिंग, हम एक बेजान पुतले का निर्माण कर रहे हैं या एक कॉन्शियसनेस से भरे हुए एक इन्फेंट का निर्माण कर रहे हैं, कॉन्शियसनेस और सुपर कॉन्शियसनेस से भरे हुए। जो बचा है वह बेजान पुतला, माना वह एक बूंद केवल, आओ इस बूंद को सहजते हैं। ये बूंद सहजना ही नर्चरिंग ऑफ द वूम्ब है, कि एक बूंद से ही एक फोएटस से ही एक इन्फेंट का निर्माण हो रहा है, एक इन्फेंट से ही एक बच्चे का निर्माण हो रहा है और बच्चे का जो भविष्य है वो देश के भविष्य का निर्माण हो रहा है। तो ये देखिए, एक बूंद कहाँ से एक समुन्द्र बनती है, एक बड़ा होकर एक वट वृक्ष बनता है। तो रोल ऑफ ए मदर इज मच मोर देन आई कॉल ए क्रिएटर, और वही नर्चरिंग की जो प्रोसेस देती है वो एक दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रोसेस आई थिंक इन द लाइफ ऑफ ए वुमेन। आई वुड लाइक टू रीड वन मोर पोएम from this my poetry collection Lamp of Love. This is also available on Facebook. Facebook पे पूरा पेज है Lamp of Love. आप कविताएं पढ़ सकते हैं उससे निकाल के। I am searching to find what is life. Where life never takes birth within birth, nor does it die with any death. Life's odyssey goes on and on, searching through so many ages, but we are not able to get life's full meaning. Life and time both are a great wheel. We'll run on this wheel, taking births and deaths. Time is only our sculptor that chisels us so clear, shakes us and modifies us. ये ऐसे नहीं है, हमें जो है चोटी दे दे के समय जो है सिखाता है, आघात कर करके दुख दे दे के सुख दे दे के हमारा निर्माण करता है। इससे अच्छी तो हमारी माता है जो अपने वूम में रख के इतनी केयरफुल तरीके से नर्चर करती है और हमें
हमारी जो कॉन्शियसनेस है उसे सुपर कॉन्शियसनेस तक वो बनाती है. सो टीचिंग अस टू व्हाट इज लाइफ, तो यही जीवन है, यही नर्चरिंग ऑफ वूम है, यही कॉन्शियसनेस से सुपर कॉन्शियसनेस की यात्रा है और यही जीवन है. जी नमस्कार मैम, धन्यवाद. Thank you, Dr. Sharma. That was beautiful. You explained all about the fetus and how we should behave and react and to have the best out of that for the child that's coming into the world. And okay, on to you, Mr. Manjeet Singhji. You're on mute. Manjeetji, you're on mute. Manjeet ji, you're on mute. Manjeet ji, you're on mute. Okay. Manjeet ji, okay, now we can hear you. Yes. Namaskar. Holistic healing. Yani ki फुल कंप्लीट हीलिंग, यस, यानी कि पूर्ण स्वास्थ्य और अच्छा स्वास्थ्य. मनुष्य का स्वास्थ्य को हम तीन भागों में बांट सकते हैं. एक हो गया शारीरिक, दूसरा दिमागी तौर पर, और अंत में जो मैं सबसे ज्यादा जरूरी समझता हूँ वो है आध्यात्मिक या स्पिरिचुअल. अब इन तीनों को एक एक करके देख लेते हैं. शारीरिक स्वास्थ्य जो है वो तीन भागों में मैं बांट सकता हूं. जैसे कि पहला हो गया प्रिवेंशन, परहेज. अगर मैं अपना सेवन सही मात्रा में और सही तरीके से करता हूं तो मेरा शरीर स्वास्थ्य रहेगा. लेकिन किसी भी चीज का अगर मैं सेवन कुछ ज्यादा कर लेता हूं तो संभावना है कि मैं अस्वस्थ हो जाऊंगा. और दूसरा है कि अगर कभी तबीयत किसी कारण से खराब हो जाती है तो दवा दारू का सहारा लेकर के खुद को स्वस्थ करना. और तीसरा ये है कि व्यायाम करना. अगर मैं नियमित रूप से व्यायाम करूंगा तो मेरा शरीर स्वस्थ रहेगा. तो ये तीन प्रक्रिया, इनका मिश्रण जो है हमारे शरीर को सही रखता है. और इस ओके वन मिनट चलिए जब तक वो वापस आते हैं तो इन चीजों का सबका जैसे डॉक्टर शर्मा ने बताया कि इट हैज टू स्टार्ट फ्रॉम द वूम ऑल ऑफ दैट. Right, and I'm of the mind that it starts even before we get to the conception point. For those couple of years, you have to. Meditation is not the only answer. You should do the exercises. जैसे मंजीत जी कह रहे थे, व्यायाम करना चाहिए शरीर को अच्छा रखने के लिए. क्योंकि अगर माँ का अपना शरीर अच्छा होगा और इन दोनों की इंटरेक्शन भी अच्छी होगी, माँ की और बाप की, तो उससे क्या है कि उससे जो गर्भ का निर्माण होगा तो वो स्थिति जो है वो पास ऑन हो जाएगी जब कंसेप्शन होगा. चलिए मंजीत जी बताएं. शुक्रिया. तो ये पहले मैंने बात की शरीर की, तो अब बात करते हैं दिमाग की. दिमाग का क्या है कि प्रभु ने हमें ये क्षमता दी है शुरू से ही. आज लग रहा है कि वो काफी बिजी चल रहे हैं. Hello. तो ठीक, चलिए हम उनसे फिर बाद में बात करेंगे. तो हाँ, डॉक्टर शर्मा आपको कुछ और कहना है? नहीं, या तो देखिए मैं कह चुका हूँ, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रोसेस ऑफ नर्सिंग द वूम्ब. मदर्स शुड केयर बिकॉज़ इन दिस फास्ट ग्रोइंग सोसाइटी और वी आर कॉलिंग दैट वी आर बिकमिंग मॉडर्न. A mother is forgetting her responsibilities to nurture the coitus into a. But what do you think of the man in there too? What should be the part of the father? Effect होता है, man का नहीं है, लेकिन mother
मैन का इतनी जिम्मेदारी है कि वो मदर को जो है डिप्रेशन में ना लाएगा, डिप्रेशन में तो उसकी भी जिम्मेदारी होती है या साथ साथ में चलती है एक्चुअली हाफ एंड हाफ। मैं देख रहा हूँ जैसे कई जगह डाइवोर्स की स्थिति है तो मदर की क्या मेंटल स्टेज होगी। हाँ, अब ये सोच सकती है कि अगर कोई डिफिकल्टी फैमिली में चल रही है तो वो भी उस मदर को ही फेस करनी पड़ती है जी। तो भी आती है मदर के सामने, वो उससे बच नहीं सकती है, डिफिकल्टी फैमिली की है वो भी फेस कर रही है और डाइवोर्स वाली स्थिति है तो भी ये दिक्कतें होती है। तो उन चीजों को भी वो फेस करना है और नर्चरिंग वूम भी करना है, तो दोनों को बैलेंस कुछ अच्छा कर ज्यादा बेटर होगा। तो दोनों को ही आराम से खुशी से वो समय व्यतीत करना चाहिए जिस समय में बच्चा है। तो ठीक है, आज का हम विषय यहीं पर समाप्त करते हैं। मंजीत जी, हम आपसे अगली बार सुनेंगे, तो अभी के लिए वो मेरे ख्याल में अभी भी बिजी हैं। तो ठीक है, अगली बार हम उनसे जरूर सुनेंगे। और अगली बार अगर आप चाहें तो हम अरोमा थेरेपी पे रखें, रख लीजिएगा मैम, कोई भी इस पे आपको अच्छा लगे। ओके मंजीत जी, आप अभी कहना चाहेंगे या फिर अगली बार में कहें? फिनिश कर देता हूँ मैं। ठीक है जी, तो मैं बात कर रहा था दिमाग की स्वास्थ्य की। दिमागी स्वास्थ्य का क्या है कि प्रभु ने हमें ये क्षमता दी है कि हमें मालूम होता है कि हम क्या कर रहे हैं, सही कर रहे हैं कि गलत कर रहे हैं। वाणी में वचन भी आता है, जानत ही सब करत है, ऐसे कुछ है मैंने सुना है। अभी मुझे ये नहीं मालूम कि किस वाणी में है, लेकिन कहने का मतलब ये है कि हम सब कुछ जानते हुए भी भला बुरा करते हैं, क्योंकि हमारा जैसे डॉक्टर साहब बता रहे थे हमारा कॉन्शियस है, कॉन्शियस में हमें इस बात का ज्ञान होता है और ये प्रभु ने डाल के दिया है। तो हम जब हम गलत काम भी कर रहे होते हैं तो अंदर से आवाज जरूर आती है कि मत करो, लेकिन हम फिर भी करते हैं। कहने का मतलब मेरा ये है कि दिमागी तौर पर चॉइस होती है हमारे पास और उस चॉइस के तहत हम अच्छा या बुरा करते हैं, और ये चॉइस अक्सर संगत से प्रभावित होती है। किस तरह की हमारी संगत है, किस तरह के हमारे संस्कार है, उसके ऊपर आधारित होती है। जैसी संगत वैसी रंगत, तो अगर हमारी संगत अच्छी है तो उसका फल भी अच्छा ही होगा। तो इस तरह से ये दिल दिमाग चलता है और आखिरकार है स्पिरिचुअल या आध्यात्मिक। ये जो है इसका जो मूल है वो है विचार। मैं एक उदाहरण देता हूँ, जैसे कि अब मैं प्रभु की आराधना करता हूँ तो अच्छे कर्म करने की कोशिश करता हूँ और लोक भलाई में विश्वास रखता हूँ, तो मैं कहीं ना कहीं भक्ति का मार्ग इख्तियार करता हूँ अपने जीवन में। लेकिन एक दिन किसी भी कारण से मेरा प्रभु पर से विश्वास उठ गया, अब मैं नास्तिक बन गया, अब मैं नहीं मानता हूँ, अब मैं सिर्फ अपने बारे सोचता हूँ, किसी का भला करने का नहीं सोचता हूँ, और मैं ये ऐलान करता हूँ कि ये सब कहने की बातें हैं, कुछ नहीं है भगवान ये सब ऐसे ऐसे। तो क्या हुआ कि मुझ में तब्दीली आ गई। क्या तब्दीली आ गई? कोई सिर पैर से नहीं, हाँ होता है थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है आदमी का, इंसान बचपन से बुढ़ापे तक हर समय बदलता रहता है, लेकिन मूल कारण क्या है कि विचार बदल गए तो मैं बदल गया। तो विचार कैसे बदलते हैं? विचार बदलते हैं कोई क्या कहते हैं, जो इंसान की सोच है उसमें परिवर्तन आ जाता है, और ये परिवर्तन अक्सर आता है या तो हमने कुछ अनुभव किया है या कुछ हमने किसी से ग्रहण किया है। जैसे कि अगर हमारे कोई गुरुजन है या हमारी धार्मिक पुस्तकें हैं, अगर वहां से हमने कुछ ग्रहण किया है तो उससे हमें परिवर्तन आता है, या फिर हम अपने अनुभव से भी परिवर्तन ले आते हैं, कुछ हमने एक्सपीरियंस किया है जो हमें पूरी तरह से बदल देता है। कहने का मतलब ये है कि स्पिरिचुअलिज्म जो है वो हमेशा इवॉल्व होती है।
कभी कभी हमने ये भी देखा है कि आज मैं एक वर्ग को फॉलो करता हूँ, मेरे विचार बदल के मैं दूसरे वर्ग में चला गया। जब मैं दूसरे भी वर्ग में चला गया तो क्या बदल गया? मेरा रहन सहन, उठना बैठना, तौर तरीका, सब कुछ बदल गया, लेकिन हूं तो मैं वही इंसान, ठीक है ना। तो इसलिए मेरा मानना है कि सबसे बड़ा परिवर्तन जो है वो स्पिरिचुअल होता है। क्यों? क्योंकि अगर मेरा विचार बदल जाएंगे तो मेरा दिल दिमाग बदल जाएगा, मेरा दिल दिमाग बदल जाएगा तो जो मेरा दिल दिमाग कहेगा वही मेरा शरीर करेगा, और इसी प्रकार से मेरा शरीर भी बदल जाएगा। जैसे एक छोटा सा उदाहरण और देता हूं, अगर मेरे मन में ये विचार है कि मुझे अच्छी संगत करनी चाहिए और अपने शरीर को बना के रखने के लिए परहेज भी करना चाहिए और व्यायाम भी करना चाहिए, तो क्या हुआ, अभी अच्छी चॉइस मैंने ले ली, संगत मेरी अच्छी हो गई तो मेरा दिल दिमाग सुधर गया, और मैंने ये प्रण कर लिया कि मुझे व्यायाम करना है और परहेज करना है तो मेरा स्वास्थ्य भी सुधर जाएगा। तो इसका मूल कारण क्या है? अच्छी बॉडी और अच्छा माइंड होने का मूल कारण है कि अच्छे विचार हों। इसलिए स्पिरिचुअलिटी मेरे लिए सबसे ऊपर है। अगर स्पिरिचुअलिटी ऊपर होगी तो वो सब कुछ परिवर्तन में बदल देगा और अच्छे की तरह। और इसको उल्टा भी सही है, कभी कभी अगर हम ढलान की तरफ जाने लगते हैं तो इसका उल्टा भी हो जाता है। इसीलिए स्पिरिचुअलिटी इज द कंप्लीट हीलिंग, जिसको हम होलिस्टिक हीलिंग कहते हैं या पूर्ण स्वास्थ्य कहते हैं। और इसीलिए मैं ये कहना चाहूंगा कि स्वास्थ्य ही हमारा असली धन है। शुक्रिया। शुक्रिया भाई साहब। लेकिन आज का टॉपिक रहा था कि नर्चरिंग द वूम, तो ऑल ये होलिस्टिक हीलिंग, तो ये इसका गर्भ से कैसे संबंध है कि ये शुरुआत जो हम लोग कह रहे थे कि इसकी जो शुरुआत होती है वो गर्भ से ही शुरू हो जाती है, बल्कि उससे भी 2-3 साल पहले शुरू हो जाती है, क्योंकि उस सारे समय का जो है मूल जो है वो उसी में से एकत्रित होता रहता है, उससे फिर अच्छे गर्भ की प्राप्ति होती है और उसमें फिर 9 महीने बच्चा पलता है। तो ये सारा समय जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारा स्वास्थ्य, माँ का स्वास्थ्य, बाप का स्वास्थ्य, दोनों का ही अच्छा होना चाहिए, तो गर्भ के लिए और गर्भ के दौरान दोनों की अलग अलग रोल्स होते हैं, माँ के और पिता के, और ये भी साथ साथ में चलने चाहिए, और वो भी सारे शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक रूप से पूर्ण होने चाहिए। तो मैं यहाँ पर कुछ ऐड करना चाहूंगा। पहले तो मैं बिल्कुल सहमत हूँ जो आपने कहा, और मैंने सुना था कि बीच में अभिमन्यु की बात भी चली थी कि कैसे उन्होंने माँ के गर्भ में ही शिक्षा ज्ञान प्राप्त करके चक्रव्यूह को तोड़ने का ध्यान ले लिया था और वही बाद में उसको काम आया था। तो हाँ, शिशु सीखता है, माँ के गर्भ में ही सीख लेता है, खास करके उसको तभी इसीलिए पहचान रहती है माँ की, उस माँ की आवाज को सबसे पहले वो पहचानता है, फिर बाद में स्पर्श को इस तरह से, और बाद में उसको फिर पिता का ज्ञान होता है, लेकिन सबसे पहले जन्म लेने से पहले ही उसको माँ का ज्ञान हो जाता है। लेकिन एक बात और मैं यहाँ ऐड करना चाहूंगा, वो ये है कि जो आत्मा है वो शरीर में आने से पहले भी जो कितने सारे शरीर धारण किए हैं उस आत्मा ने, उन सब का ज्ञान भी उस आत्मा के साथ चलता है। और वो इसीलिए कभी कभी हम देखते हैं कि कोई शिशु है, छोटा सा बच्चा है, वो अपने पिछले जन्म की बात कर रहा है। आधुनिक दुनिया में इसको कम मानते हैं, लेकिन हमारी संस्कृति में, हमारे खास करके भारतवर्ष के लोगों में ये प्रमाण किया गया है कि अपने पिछले जन्म की बातें वो बच्चा शिशु कर देता है। कैसे संभव है? क्योंकि ये स्पिरिचुअल आत्मा जो चलती आ रही है उसको सब पता होता है, वो पिछले संस्कार लेकर के चलती है, पिछला ज्ञान लेकर के चलती है। इसलिए मेरा मानना है कि स्पिरिचुअलिटी जो है वही असली जीवन है, और हमारे जो जितने भी ग्रंथ है, चाहे वो मेरा हो, आपका हो, किसी और का हो, सब अच्छी बातें ही सिखाते हैं। अगर हम सच्चे मन से उन ग्रंथों का पालन करेंगे, इस कदर पालन करेंगे कि
हम क्या कहते हैं उसको अपने जीवन में ढाल लेंगे तो जरूर कामयाबी हासिल होगी। शुक्रिया। और आपने आत्मा का नाम लिया तो उसने ये है, मैं आपको म्यूट कर रही हूँ अभी के लिए, तो इसीलिए है कि 2-3 साल पहले ही जो हम गर्भ का निर्माण शुरू करते हैं गर्भ से भी, तो उसी में ही ये स्पिरिचुअलिटी जो है अपना बहुत महत्वपूर्ण इसका उदाहरण है। एक जीता जागता उदाहरण है शंकराचार्य जिसका कालडी केरल में पैदा हुए और उनके माता पिता जो है वेद और पुराण का जो अध्ययन करते थे और उनका जो उच्चारण करते थे उसका प्रभाव शंकराचार्य जी पे पड़ा और वो 8 साल तक ही उनको कंठस्थ हो गई वो सब जी, उनके श्लोक और जो मंत्र वगैरह सब बिना प्रयास के वो सब चीजें, तो ये होलिस्टिक एटमोस्फियर का प्रभाव था। बिल्कुल सहमत है कि जो जैसा आप, ये ऐसे ही आ जाता है कि जैसा आप बोगे वैसा आप पाओगे, ठीक है ना। तो इसके लिए हमें बहुत कार्य कर गए जी। तो ये भाई ना कि पिछले जन्म से वो लेके आए और इस जन्म में जो है माता पिता ने प्रयास किया कि उस होलिस्टिक एटमोस्फियर को दिया जाए उन्हें और गर्भ में ही वो सब चीजें उन्होंने कंठस्थ कर ली। तो इसका उच्चारण करते थे सुबह शाम पूरे दिन उसी में रत रहते थे, अध्ययन अध्यापन उच्चारण उसका उन पे प्रभाव पड़ा और वो लगभग वो चीजें उनके कंठस्थ हो गई गर्भ में। चलिए ठीक, चलिए तो आज का हम यहीं पर समाप्त करते हैं कि होलिस्टिक हीलिंग इट्स ऑल द होल हीलिंग ऑफ द पर्सन एंड नर्चरिंग ऑफ द वूम इज one of the utmost important part of it. So we'll see you again next week on aromatherapy. Okay, namaskar, thank you. Until next Saturday at 9:30 p.m. that's Canada time, and it is 8 p.m. 7 p.m. daily time. All right, until next time. Namaskar. Okay, thank you very much.